میں مختصر تعارف کروانا چاہتا ہوں آج کے اسپیکر کا. جیسا کہ آپ گزشتہ ہفتوں سے سن رہے ہیں کہ ڈاکٹر فیڈل جو ہیں وہ ہماری اس کانفرنس کے وائز ہوں گے. ان کا تعلق فلپائن سے ہے. یہ اور ان کی وائف جو ہیں وہ میڈیکل ڈاکٹر ہیں. خداوند نے انہیں دو بیٹیوں سے نواز رکھا ہے. ایک فلپین میں ٹیچر ہیں اور دوسری بیٹی یو ایس اے میں میڈیکل کی طالبہ ہیں. ڈاکٹر صاحب فلپائن میں فلپائن اسمبلیز آف گاڈ کے مشن ڈائریکٹر ہیں اور پاکستان پہلے بھی تشریف لا چکے ہیں اور ہماری مقامی کلیسیا میں چرچ میں پہلی مرتبہ کلام کی خدمت سر انجام دیں گے. لہٰذا ہم انہیں خداوند میں خوش آمدید کہتے ہیں اور آج موقع ہے کہ ہم ان سے خداوند کا کلام سنیں. سو ڈاکٹر فیڈل, اٹ از اے گریٹ جوائے اینڈ آنر فار اس دس مارننگ, وی ویلکم یو, پلیز کم اینڈ شیئر دا ورڈ آف گاڈ. اوکے, خداوند کی تعریف ہو. Amen. Is that right? Yes. Amen. Amen. Good morning, everyone. It's a wonderful opportunity to be here. میرے لیے آج کا موقع ایک عظیم موقع ہے آپ کے درمیان آنا. I thank the Lord for opening this door for me to come. میں خداوند کا شکر گزار ہوں جس نے میرے واسطے یہ دروازہ کھولا کہ میں آپ کے درمیان آ سکا. And I thank the Lord for the opportunity given to me by Pastor Zia to speak God's word this morning. میں پاسٹر ضیاء کا بھی شکر گزار ہوں جس نے مجھے موقع دیا کہ اس کلیسیا میں بھی وہ خدا کے کلام کی خدمت سر انجام دے سکے. Before I go on, اس سے پیشتر کہ ہم آگے بڑھیں, I noticed my picture is different. اور مجھے لگتا ہے کہ یہ جو تصویر آپ دیکھ رہے ہیں یہ تھوڑی سی فرق ہے. This was when I had no hair. اور یہ وہ تصویر ہے جس میں ایسے لگتا ہے کہ میرے بال نہیں ہیں. But I want to assure you, I am that person. لیکن میں آپ کو یقین دلانا چاہتا ہوں کہ جس شخص کی آپ تصویر دیکھ رہے ہیں میں وہی ہوں. Some of my friends are asking, how come you're growing long hair? اور میرے کئی دوست جو ہیں اس تصویر کو دیکھ کے میرے سے سوال کرتے ہیں کہ آپ کے اس میں تو اتنے اچھے بال نہیں ہیں, اب آپ کے بال کیسے بڑھتے جا رہے ہیں؟ My answer is because I cannot grow a beard, so I'll just grow my hair. تو میں ان کو جواب دیتا ہوں کیونکہ میں داڑھی نہیں رکھ سکتا تو اس لیے پھر میرے بال بڑھنے لگتے ہیں. Amen. God is good. خدا بھلا خدا ہے. I have a question for you this morning. میرے پاس آج صبح آپ سے پوچھنے کے لیے ایک سوال ہے. Do you like fake money? کیا آپ جو جیلی نوٹ ہوتے ہیں وہ آپ پسند کرتے ہیں؟ Do you like fake gold? Fake gold. Fake gold. تو کیا جعلی سونا آپ پسند کریں گے؟ No. Do you like fake medicine? کیا آپ کوئی جعلی دوائی پسند کریں گے؟ No. I don't think any one of us likes something that is fake. میرا خیال ہے کہ ہم میں سے کوئی بھی ایسا شخص نہیں ہوگا جو کسی ایسی چیز کو پسند کرتا ہو جو اصل نہ ہو, نقلی ہو, جعلی ہو. I think what we desire in our lives is something that is true. جو کچھ ہم اپنی زندگی میں چاہتے ہیں وہ ایسا چاہتے ہیں جو سچا ہو, کھرا ہو, اصل ہو. The topic of my message this morning is true or false. آج جو میرے واس کا عنوان ہے وہ ہے درست یا جھوٹا یا غلط. I would like to talk about a true follower of Jesus Christ. آج صبح میں خداوند یسوع مسیح کے حقیقی شاگرد کے بارے میں خدا کا کلام سنانا چاہتا ہوں. Is it okay to show the slide or? Yes. Yeah. وہ ہے. Okay, so I will request the slide. Yeah, they are showing the slides along with the translation in our language. Okay. Okay. So if we go to Luke chapter 9, verses 57 to 62.
अगर हम लूका की मार्फत लिखी गई अंजील के नौवें बाब की 57 आयत से लेकर 62 आयत का मुतालिया करें, लूका नौवा बाब 57 आयत से बाब के आखिर तक। We will not read it again because this was read earlier. हम दोबारा इस हवाले को पढ़ेंगे नहीं क्योंकि ये पहले पास्टर आसफ ने आपके सामने ये विर्द पढ़ा है। Let's go to the next slide. Before the situation happened in Luke chapter 9, Luka ki anjil ke 9ve bab mein jo waqia darj hain se peshtar ke wo waqoo pazeer hote, Jesus was a very popular person. He became a popular person. Ye wo waqt tha jab ke khudam yasumsi bahut mashhoor ho chuke the. In Luke chapter 5, he healed a man with leprosy. Aur 5ve bab mein unhone एक कोड़ी को शफा दी थी। And that's a miracle. और ये एक बहुत बड़ा मौजज़ा था। Have you seen a person with leprosy? क्या कभी आपने किसी कोड़ी शख्स को देखा है? It's a very terrible disease. तो ये बड़ी खौफनाक किस्म की बीमारी है, कोड़। Your flesh is wasting away. तो जो कोड़ की बीमारी होती है वो आपके जिस्मानी गोश्त को खाती चली जाती है। And in the time of Jesus, if you have leprosy, you are an outcast. तो खुदावन यीशु मसीह के जमाने में अगर किसी को कोढ़ हो जाता था तो वो घर में या मुआशरे में नहीं रह सकता था, उसको आबादी से बाहर रहना पड़ता था। But in Luke chapter 5, Jesus miraculously heals this man with leprosy. लेकिन लूका के इंजील के 5वें बाब में हम पढ़ते हैं कि खुदावन यीशु मसीह ने मौजज़ाना तौर पर एक ऐसे शख्स को जो कोढ़ी था उन्होंने उसे शिफा दी। And we read in the story, because of this miracle, Jesus' name became known. और हम इस वाक्या में पढ़ते हैं कि इस कोड़ी शख्स के मौजज़ाना तौर पर शफा पा जाने के नतीजे में खुदावन यीशु मसीह की शोहरत इर्द गिर्द के इलाके में फैल चुकी थी। But Jesus didn't stop there. लेकिन खुदावन यीशु मसीह वहीं रुक नहीं गए थे। Because in Luke chapter 7, Jesus raises a widow's son who's dead. आगे फिर 7वें बाब में जब लूका के इंजील के 7वें बाब में हम पढ़ते हैं तो वहां खुदावन यीशु मसीह ने एक बेवा के बेटे को जो मर गया था उसको जिंदा कर दिया। This is even a greater miracle. तो अब कोड़ी के पाक साफ होने के नतीजे में ये उससे भी बड़ा मौजजा था जो उनकी कुदरत से वकूअ पज़ीर हुआ। When a person is dead, that's hopeless. जब कोई शख्स मर जाता है तो फिर वो उम्मीद खत्म हो जाती है। But Jesus gives life to this dead son. लेकिन खुदावन यीशु मसीह ने उस मुर्दा नौजवान को जिंदगी दे दी। So you can imagine the popularity of Jesus. तो इन दोनों वाक्यात के तनाजर में आप तसव्वुर कर सकते हैं कि खुदावन यीशु मसीह कितने मशहूर होते जा रहे थे। But there's more. लेकिन इससे बढ़कर भी कुछ था। Because in Luke chapter 8, Jesus now calms a storm. तो 8वें बाब में हम देखते हैं कि खुदावन यीशु मसीह एक तूफान को थमा देते हैं। The power of Jesus was over sickness. तो खुदावन यीशु मसीह के पास बीमारियों के ऊपर भी गलबा पाने की कुव्वत और इख्तियार था। The power of Jesus was over death. खुदावन यीशु मसीह के पास मौत पर गालिब आने की भी कुव्वत और कुदरत थी। And now the power of Jesus was over natural forces. लेकिन अब तूफान को थमा देने के नतीजे में हम देखते हैं कि उसके पास जो कुदरती कुदरत है उसके ऊपर भी गालिब आने का इख्तियार था। Can you imagine the popularity of Jesus? क्या आप खुदावन यीशु मसीह की शोहरत को आप ज़हन में ला सकते हैं? But there's more. लेकिन इससे भी बढ़कर कुछ हुआ। Because in the same chapter, chapter 8, Jesus delivers a man with 4,000 demons. और इसी 8वें बाब में लूका की अंजील के 8वें बाब में एक शख्स था बदरू गिरफ्तार, उसमें 4,000 बदरुए थे। How do we know it's 4,000 demons? तो हम कैसे जानते हैं कि उसमें 4,000 बदरुए थे? Because if you read the story in Luke chapter 8, Jesus asked the demon what is his name. तो
आठवें बाब में हम पढ़ते हैं कि जिस आदमी में बदरुएं थीं, खुदावन यीशु मसीह ने उन बदरुओं से पूछा कि तुम्हारा नाम क्या है? And the demon said, "His name is Legion." तो बदरू ने कहा कि मेरा नाम लश्कर है. Now, legion is a Roman military word. तो ये जो लश्कर है, ये रोमी फौज की एक इस्तलाह थी जो सिपाहियों के लिए इस्तेमाल होती थी. So, for the military, if you say legion, that is at least 4,000 soldiers. तो रोमी दौर में और उनका जो फौज का इंतजाम था, अगर उसमें ये लफ्ज इस्तेमाल किया जाए लश्कर, तो उसका मतलब है 4,000 फौजी. Can you imagine a person with 4,000 demons? और क्या आप सोच सकते हैं, तसव्वुर कर सकते हैं कि कोई ऐसा शख्स इंसान हो जिसके अंदर 4,000 बदरुएं हो? Have you experienced seeing a man possessed with one demon? क्या कभी आपने किसी ऐसे बदरू गिरफ्तार शख्स को देखा है जिसमें सिर्फ एक बदरू हो? In the Philippines we have that. लेकिन फिलीपीन में हमने देखा है लोगों में बदरू हैं. With one demon they can float. Yeah. अगर किसी शख्स में एक बदरू हो तो वो शख्स उसके जुल्म से तड़पता हुआ दिखाई देता है. 5 or 7 men cannot hold him down. और 5-7 आदमी भी, किसी शख्स में एक बदरू हो तो 5-7 आदमी भी मुश्किल से उसको कंट्रोल कर सकते हैं. In the Philippines. और ये फिलीपीन में ये सब कुछ हुआ जो मैं बता रहा हूँ. Does it happen in Pakistan? पाकिस्तान में क्या ऐसा होता है या कहीं हुआ है? That's one demon. ये तो एक बदरू है. जब किसी में होती है तो शख्स की हालत बयान की जा रही है. The person Jesus was facing had 4,000 demons. लेकिन जिस शख्स के साथ, बदरू गिरफ्तार शख्स के साथ खुदावन यीशु मसीह का आमना सामना था, उसमें तो 4,000 बदरुएं थी. But Jesus tested him to leave. और खुदावन ने उसे हुक्म दिया कि वो उसमें से निकल जाए. And the 4,000 demons obeyed Jesus. तो 4,000 बदरुओं को यीशु मसीह का हुक्म मानना पड़ा और निकल गए. हालेलुया, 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 हालेलुया. The power of Jesus. यीशु मसीह की कुव्वत और कुदरत और इख्तियार. Not only the physical world. ना सिर्फ जिस्मानी दुनिया पर उसका इख्तियार चलता है. Not only the natural world. ना सिर्फ दुनियावी चीजों पर, वो पानी या समुंदर या तूफानों पर वो हुक्मरान है. But even the spiritual world. लेकिन जो रूहानी आलम है उस पर भी उसका इख्तियार चलता है. Hallelujah. Hallelujah. And then in John chapter 9 and Luke chapter 9 Jesus feeds 5,000 people. और फिर नौवें लूका के इंजील के नौवें बाब में खुदावन 5,000 लोगों को कलाम सुना रहे हैं. So by this time Jesus has been really popular and famous. और इस वक्त तक खुदावन यीशु मसीह शोहरत हासिल करते जा रहे थे, उनकी शोहरत बढ़ती ही जा रही थी. It's not surprising if everyone wants to follow him. तो इसमें कोई हैरानगी की बात नहीं थी कि उनकी शोहरत को जानकर और हर शख्स उसका पैरोकार बनना चाहता था. Would you want to follow a very powerful and very famous person? क्या आप किसी ऐसे शख्स के पीछे चलना चाहेंगे जो बहुत ही मशहूर शख्स हो? Yes, I would want to follow. ये सवाल तो मैं आपसे कर रहा हूं. अगर आप मेरे से पूछें तो मेरा जवाब भी ये होगा कि मैं किसी बड़ी पुर असर शख्सियत या मशहूर शख्स के पीछे मैं भी चलना चाहूंगा. And so we come to Luke 9:58. तो इस पस मंजर को बयान करने के बाद फिर हम लूका के इंजील के नौवें बाब के अगले वाकयात की तरफ बढ़ते हैं. This person says to Jesus, I will follow you. अब एक शख्स आया है, 57वीं आयत में उसका जिक्र है कि आए उस्ताद, जहां कहीं तू जाएगा मैं तेरे पीछे चलूंगा. This person was so excited, he said, wherever you go. ये शख्स खुदावन से इतना मुतासर था, इतना जोश से भर गया था कि वो खुदावन यीशु मसीह के पीछे पीछे चलना चाहता था. If you were Jesus, what will you say to this man? अगर आप यीशु मसीह की जगह होते,
और यही शख्स आपको कहता कि मैं आपके पीछे पीछे चलना चाहता हूं तो फिर आपका जवाब उसके लिए क्या होता? If I was Jesus, अगर मैं यीशु मसीह होता, I would probably say, yes, come follow me. अगर मैं यीशु की मानद होता, उसकी जगह होता और कोई शख्स मुझे कहता कि मैं आपके पीछे पीछे चलना चाहता हूं तो मेरा तो फौरन रद्द अमल और जवाब यही होता कि ठीक है आओ मेरे पीछे चले आओ. If I was Jesus, I would say, yes, I'm the most powerful person on earth. अगर मैं यीशु की जगह होता तो मैं कहता कि मैं एक बड़ा मशहूर शख्स हूं. But it's interesting, Jesus did not say those things. लेकिन दिलचस्प बात यह है कि खुदा यीशु मसीह ने इन बातों में से कोई बात भी अपनी जुबान मुबारक से ना निकाली. What does Jesus say in Luke 9, verse 58? तो लूका की इंजील के नौवें बाब के 58वें आयत में खुदा यीशु मसीह ने इस शख्स को क्या जवाब दिया? Jesus said, foxes have holes, birds have nests, but the son of man has no place to lay his head. यीशु ने उससे कहा कि लोमड़ियों के भट होते हैं और हवा के परिंदों के घोंसले, मगर इब्ने आदम के लिए सर धरने की भी जगह नहीं. If you were that person, will you be encouraged to follow Jesus? अगर आप इस शख्स की जगह होते, यही जुमला खुदावन आपको दे देते, आपको कह देते, तो क्या आपकी हौसला अफजाई होती कि जिसके सर धरने की जगह नहीं है हम उसके पीछे जाएं? आपकी हौसला अफजाई होती? नहीं, नहीं. Foxes have a home. तो उन्होंने कहा कि जो लोमड़ी है उनके भी भाटी है, उनके भी कोई रहने की जगह होती है. Birds have a nest. और जो परिंदे हैं उनके भी घोंसले होते हैं. But I don't have a place to lay my head. पर मेरे पास तो कोई जगह ही नहीं, सर धरने की जगह नहीं, कोई लेटने की जगह नहीं है. What was Jesus trying to say to this man? ये जुमला कह के खुदावन यीशु मसीह इस शख्स को क्या सिखाना चाहते थे? I think number one, मेरा ख्याल है कि जो पहला सबक वो सिखाना चाहते थे वो ये था, A true follower of Jesus, एक हकीकी शागिर्द, will sacrifice comfort. वो अपना ईमान, अपना आराम कुर्बान कर देगा मसीह की पैरवी की खातर, अगर वो सच्चा शागिर्द है. Amen. I can't hear your amen. मैं आपको amen कहते, आमीन कहते भी मैं सुन नहीं रहा, क्योंकि ये मुश्किल बात है ना. Many times, not many times, but there's a gospel called prosperity gospel. एक अंजील की खुशखबरी है जिसके लिए एक इस्तलाह इस्तेमाल होती है, prosperity gospel, जिसका मतलब है कि अगर आप खुदावन को अपनी जिंदगी देंगे तो आप बड़े अमीर हो जाएंगे. And they would say, if you really have faith in God, you will be blessed. तो वो आपको ये सिखाएंगे मबशर कि अगर आप खुदावन यीशु मसीह के पास आ जाएं, सारे गम दूर हो जाएंगे, गुर्बत जाती रहेगी, आप रातों रात अमीर हो जाएंगे, बड़े पैसे से बरकत शख्स बन जाएंगे. यह है प्रॉस्पेरिटी गॉस्पल. They would say the basis of your faith is your prosperity. तो वो ये कहते हैं कि जो आपकी जो तरक्की है, खुशहाली है, उसकी बुनियाद आपका ईमान है. But if you look at Jesus, अगर हम दूसरी तरफ खुदा यीशु मसीह पर निगाह दौड़ाएं, Did he offer prosperity to this person? क्या जो शख्स उनके पीछे चलना चाहता था, क्या खुदावन यीशु मसीह ने उसे बरकत देने का या खुशहाली उसकी जिंदगी में लाने का उन्होंने उसके साथ वादा किया? नहीं किया. Let me ask, will Jesus bless you if you trust him? मैं आपसे ये सवाल करूंगा कि क्या अगर आप खुदावन यीशु मसीह पर ईमान ले आएंगे तो वो आपको बरकत से मामूर कर देगा? Yes. If you trust him and you follow him, you will be blessed. मेरा जवाब भी हाँ में है कि अगर आप खुदावन यीशु मसीह पर भरोसा करेंगे, उस पर ईमान रखेंगे, तो यकीनन वो आपको बरकत देगा. Amen. But the basis of following him should not be the blessing.
लेकिन उसको कबूल करने से बरकत तो वो देगा, वादे भी वो कर चुका, लेकिन उसके पीछे पीछे चलना आसान नहीं होगा, उसकी कीमत चुकानी पड़ेगी। Amen. Because there will be times when we follow Jesus, it will be hard. एक वक्त आता है जब कोई शख्स खुदावन यीशु मसीह पर ईमान ले आता है, ईमान लाने के बाद जब उसकी पैरवी शुरू करता है तो रास्ते में फिर बहुत सारी ऐसी रुकावटें आती हैं, ऐसे मौके आते हैं जहां दुख भी सहना पड़ता है, जहां मुश्किलात का सामना भी करना पड़ता है। Earlier in Luke chapter 9, इससे पेशतर ही लूका के अंजील के 9वें बाब में, in verse 23, 23वीं आयत में, Jesus says, यीशु मसीह ये फरमा रहे हैं, if anyone wants to follow me, अगर कोई मेरे पीछे आना चाहे, he must deny himself, वो अपने खुदी का इनकार करे। Is that easy? क्या खुदी से इनकार करना आसान है? No. खुदी से इनकार करना आसान नहीं। That is sacrifice. ये कुर्बानी का तकाजा करती है। To say no to yourself. अपने आप से इनकार करना, अपनी ख्वाहिशात से मुंह मोड़ना, अपनी मर्जी कुर्बान कर देना, इसके लिए कुर्बानी चाहिए। To say no to your pride, that is sacrifice. आपने घमंड और गरूर से इनकार करना, ये भी एक कुर्बानी है। To say no to your anger, that is sacrifice. और अगर आपको गुस्सा बहुत आता है और आपने गुस्से से इनकार करना कि आइंदा मैं गुस्सा नहीं करूंगा, इसके लिए भी कुर्बानी चाहिए। You want to punch someone. आप किसी से झगड़ा करना, किसी की मारपीट करना करने के लिए तैयार हैं। You want to hit someone. आप किसी को जख्मी करने के इरादे में हैं। But you sacrifice your pride. लेकिन आप इस सूरत हाल का इनकार करते हैं क्योंकि आपने मसीह की पैरवी करने का फैसला किया हुआ है। Jesus says, if you want to follow me, you have to deny yourself. खुदावन्द यीशु मसीह ये फरमाते हैं कि अगर कोई मेरे पीछे आना चाहे तो अपनी खुदी से इनकार करे। He said, take up his cross. और उन्होंने कहा कि वो अपनी हर रोज अपनी सलीब उठाए। Jesus says, not only deny yourself, but Fidel, take up your cross if you want to follow me. तो वो ना सिर्फ ये कह रहे हैं कि अगर कोई मेरे पीछे आना चाहे तो अपनी खुदी से इनकार करे, सिर्फ यही नहीं कह रहे, साथ वो ये भी कह रहे हैं कि अपनी सलीब भी उठाए और वो भी हर रोज उठाए। Jesus is saying, Fidel, if you want to follow me, it's not about your comfort. दूसरे अल्फाज में खुदावन्द यीशु मसीह ये तालीम दे रहे हैं कि अगर तुमने फैसला कर लिया मेरे पीछे चलने का, तो ये कोई कांटों की सेज नहीं होगा, ये कोई आरामदेह सफर नहीं होगा। If you want to follow me, it's not about your dreams and ambitions. अगर तुम मेरे पीछे आना चाहते हो तो इसका मतलब नहीं है कि आपके सारे ख्वाब और आपके सारे अरमान और ख्वाहिशात और आरजुएं पूरी हो जाएंगी। Are you willing, Fidel, to sacrifice? कि अगर मेरे पीछे आना चाहते हो तो क्या तुम कुर्बानी चुकाने के लिए या लागत चुकाने के लिए आमादा हो, तैयार हो? A pastor challenged me and said, Fidel, you are not only a child of God, you are a servant of God. एक पास्टर ने मुझे सोचने पर मजबूर किया, उन्होंने कहा कि फिडल तुम सिर्फ एक खुदा के खादम ही नहीं हो, तुम खुदा के बेटे भी हो और उसके खादम भी हो। एंड एज अ सर्वेंट ऑफ गॉड यू फॉलो गॉड। तो बासियत खुदा के खादम तुमने खुदा की पैरवी करना है। यू लेट गो ऑफ योर ड्रीम्स एंड योर एंबिशंस, यू लेट गो ऑफ योर सेल्फ। फिडल अगर तुम खुदा के खादम बनना चाहते हो तो अपने इरादे मंसूबे ख्वाहिशात छोड़नी पड़ेंगी उसकी पैरवी करके उसका खादम बनने के लिए। He said to me, you need to seek and to follow God's will. तो उस खुदा के खादम ने मुझे सिखाया कि फिडल तुमने खुदा की मर्जी अपने अपनी जिंदगी में पहचाननी है और अगर तूने खुदा को ढूंढना है उसकी पैरवी करनी है। So I prayed. मैं दुआ करता रहा, दुआएं करता रहा। And in my heart,
लेकिन मेरे दिल में when I was in college जब मैं college student था the Lord placed in my heart to be a is it okay to use the word missionary yeah it's okay okay so the Lord placed in my heart to be a missionary doctor जब मैं college में था तो खुदा ने मेरे दिल में डाला कि मैं एक medical doctor बनूं और अपनी इस सलाहियत को मैं एक मिशनरी की हैसियत से खुदा की खिदमत के लिए इस्तेमाल करूं My parents were happy because of the word doctor. क्योंकि मेरे जो वालदैन थे वो ये लफ्ज सुनकर के हमारा बेटा डॉक्टर है वो बहुत खुश होते थे But my parents did not like the word missionary. लेकिन मेरे वालदैन जो मैं डॉक्टर के साथ मिशनरी का लफ्ज इस्तेमाल करता तो वो उनको पसंद नहीं था So they supported me to finish medical school. तो उन्होंने मेरी मदद की मेरे अखराजात बर्दाश्त किए ताकि मैं अपनी तालीम मुकम्मल करूं And the plans of my parents was to send me back to the US. तो मेरे जो वालदैन थे उनका मंसूबा यह था कि मैं डॉक्टर बनने के बाद मैं दोबारा अमेरिका चला जाऊं I'm a US citizen. तो मैं अमेरिका का शहरी भी हूं I have a dual citizenship. तो मैं फिलीपीन का शहरी भी हूं तो मैं अमेरिकन शहरी भी हूं My dad was a US Navy. तो मेरा जो वालिद था वो अमेरिका की जो नेवी है उसमें मुलाजम था So my parents were happy when I finished my medical school. जब मैं डॉक्टर बन गया तो मेरे वालदैन बहुत खुश थे And when I am a doctor they said now you can go to the US. तो उन्होंने कहा अब तू डॉक्टर बन गया अब हम बहुत खुश हैं अब हम चाहते हैं तू अमेरिका चला जा But what does a true follower do? लेकिन एक हकीकी शागिर्द इस सूरत हाल में क्या करेगा उससे क्या तोको की जाती है A true follower of Jesus follows Jesus. एक हकीकी शागिर्द हकीकत में खुदावंद यीशु मसीह की पैरवी करता है इस तरह के हालात में भी And my wife, I'm making it short. My wife, who's also a medical doctor, मेरी जो बीवी थी वो खुद एक मेडिकल डॉक्टर थी who had a green card. Is that a green card? Yeah. तो उसके पास भी अमेरिका की शहरियत थी My siblings were in the US. My wife's siblings were in the US. मेरे अपने बहुत सारे रिश्तेदार थे अमेरिका में और मेरी बीवी के बहुत सारे रिश्तेदार अमेरिका में थे. And the parents of my wife were expecting her to go to the US also. तो मेरे जो ससुराल थे वो अपनी बेटी के लिए भी चाहते थे कि डॉक्टर बन के वो भी अमेरिका चली जाए. Why? क्यों वो चाहते थे कि वहां जाए Because there's a lot of money in the US. उनको पता है कि अमेरिका के डॉक्टर की तनख्वाह कितनी होती है कितना पैसा मिलता है But when my wife and I would pray, लेकिन जब मैं और मेरी बीवी दोनों मिलकर दुआ कर रहे थे the Lord would say in our hearts, और खुदा हमारे दिलों को देख रहा था You will not be a doctor in the US. तो खुदावन ने इन पर जाहिर किया कि आप अमेरिका नहीं जाएंगे You will serve in the mission field. तो आप एक मिशनरी की हैसियत से मिशनरी खेत में खुदा की खिदमत करेंगे And this country was Cambodia. और खुदा ने हमें कंबोडिया का जो मुल्क है वो हमें खुदा ने दिखाया वहां मिशनरी होने के लिए खुदा ने हमें बुलाया During that time, Cambodia was very, very hard. It was just coming out of the war. उस दौर में जो कंबोडिया था उसकी हालत जो थी वो अच्छी नहीं थी क्योंकि हाल ही में वहाँ जो जंग थी वो माकूफ हुई थी तो जंग के बाद किसी मुल्क का जो हाल होता है वो हम तसव्वुर कर सकते हैं And we had to raise our support. तो हमें अपनी जरूरियात पूरी करने के लिए भी हदियाजात इकट्ठे करने पड़ते थे So my parents and the parents of my wife were saying, "You are crazy." तो मेरे अपने माँ बाप और मेरी बीवी के माँ बाप हमें कहते थे तुम दोनों ही बेवकूफ हो So what they did, they said, "Before you go to Cambodia, go to the US and have a vacation." तो उन्होंने हमें ये कहा कि इससे पेशतर कि आप कंबोडिया मिशनरी बनकर जाएं हम ये कहेंगे कि एक दफा तुम दोनों अमेरिका जरूर जाओ
Enjoy your brothers and sisters in America. और कंबोडिया जाने से पहले एक अच्छा वक्त सैर तफरी करो को मौज करो अमेरिका में जाके अपने रिश्तेदारों और दोस्तों के दरमियान कुछ वक्त गुजार के उन्होंने ये कहा. So my wife and I, we went to America and we enjoyed family. तो मैं और मेरी बीवी हम दोनों अपने वालदान के कहने से हम अमेरिका चले गए. My brothers were there, the family of my wife was there. It was a wonderful time. तो मेरे अपने भाई अमेरिका में थे मेरी जो बीवी है उसके रिश्तेदार वहां पर थे तो जब हम वहां पर गए बहुत अच्छा हमारा यादगार वक्त अपने अजीजों कारब के साथ गुजरा. But when my wife and I would pray, लेकिन जब मैं और मेरी बीवी दुआ कर रहे थे God would say to our hearts, not America. not America. Do not stay in America. हम दोनों दुआ कर रहे थे एक अच्छा वक्त भी अमेरिका में गुजर रहा था खुदा के रूह ने हम दोनों पर जाहिर किया आपने अमेरिका में नहीं रुकना. The Lord would place in our hearts, you will serve in Cambodia. खुदा ने हमारे दिल में डाला कि आपने अमेरिका में नहीं टिकना आपने उस गरीब मुल्क जो मसाइल से घिरा हुआ है कंबोडिया है आपने वहां मिशनरी बनकर दोनों ने जाना है. If you are a true follower, अगर आप मसीह के हकीकी शागिर्द हैं, you are willing to sacrifice your dreams and ambitions. हमें अपनी जो चाहते होती हैं, अपने जो अरमान होते हैं, अपने इरादे और मंसूबे हैं, उनको खुदावंद की आवाज सुनकर उसकी मर्जी जानने के बाद कुर्बान करने के लिए तैयार होना पड़ता है. I'm not against America. मैं अमेरिका के खिलाफ नहीं हूँ. If God opens the door for you to go to America, then go. अगर आप में से किसी के लिए खुदा अमेरिका जाने का दरवाजा खोलता है मैं उसका मुखालिफ नहीं हूँ. If God ने आपके लिए दरवाजा खोला है जरूर आप जाइए. If God opens the door for you to UK, go. अगर खुदा आपके लिए दरवाजा खोलता है कि आप बर्तानिया चले जाएं जरूर जाइए. But if God speaks to your heart, मगर अगर खुदा आपके दिल से हम कलाम होता है then you will have to follow God. तो फिर जो कुछ खुदा कहता है हमें वो करना है क्योंकि हमने हकीकी शागिर्द बनना है. You would be willing to sacrifice. तो फिर हम कुर्बानी देने के लिए हम तैयार हो जाएंगे. In the next slide in English, before that. If Jesus Christ be God and died for me, अगर खुदावन यीशु मसीह खुदा होते हुए मेरी खातिर मुआ, then no sacrifice can be too great for me to make for him. तो फिर उसके मुकाबले में मैं जो कोई भी कुर्बानी दूंगा वो मसीह की कुर्बानी के मुकाबले में कोई हैसियत नहीं रखती है. Amen. Amen. So the question is, what do you need to sacrifice for Jesus today? अब सवाल ये है जो हम में से हर एक को अपने से करना है कि खुदावन यीशु मसीह का हकीकी शागिर्द या शागिर्दा बनने के लिए मुझे और आपको क्या कुर्बान करना है. Number two. दूसरी बात. A true follower, if we go to the next slide, a true follower will surrender excuses. एक हकीकी शागिर्द बहानेबाजी नहीं करता कि मैं इस वजह से नहीं ये काम कर सकती नहीं कर सकता. वो अपने आप को कुल्ली तौर पर खुदावन की मर्जी के सुपुर्द करने के लिए तैयार होता है. If you are following Jesus, you will not make any excuse. अगर आप हकीकत में खुदावन की पैरवी कर रहे हैं तो आप किसी तरह का बहाना नहीं तराश सकते. In the story that we read, जो वाकया जो कहानी हमने पढ़ी है, Jesus invited a second person. खुदावन यीशु मसीह ने एक और शख्स को दावत दिया कि वो उसके पीछे आए. Jesus said, follow me. खुदावन यीशु ने उससे कहा है कि तुम मेरे पीछे चल. But what did he say? Luke 9:59. तो लूका के इंजील के नौवें बाब के 59 आयत में क्या लिखा है जब खुदा ने दूसरे शख्स से कहा कि तू मेरे पीछे चल तो फिर उसने आगे से क्या जवाब दिया. The man said, let me first bury my father.
तो उसने कहा कि मुझे पहले अपने बाप को दफन कर लेने दे. The person appears to like to follow Jesus, but he said, "Let me first bury my father." तो ज़ाहरी तौर पर तो ऐसा लगता है कि ये शख्स मुखलस है और खुदावंद यीशु मसीह की पैरवी करना चाहता है. ज़ाहरी तौर पर ऐसा लगता है, लेकिन हकीकत ये है कि उसको अपने बाप की ज्यादा फिक्र है और वो कह रहा है कि पहले मुझे अपने बाप को दफन तो कर लेने दे. Is it bad to bury your father? क्या अपने बाप को जब वो मर जाता है दफन करना, इसमें कोई बुराई है? No. इसमें कोई बुराई नहीं है. But in the time of Jesus, लेकिन यीशु मसीह के दौर में, when a person says, "Let me first bury my father," उस दौर में अगर कोई शख्स ये कहता है कि मुझे अपने बाप को पहले दफन कर लेने दे, it was an expression of saying, "Next year, I will think about it until next year." तो इसका सादा ज़बान में मफ़हूम ये होगा कि मुझे कम से कम कोई एक साल दिया जाए, अगले साल मैं देखूंगा कि मैं तेरे पीछे आ सकता हूं या नहीं आ सकता. Because in the time of Jesus, when a father dies, there is the first burial. Okay. तो यीशु मसीह के दौर में जब किसी का बाप मर जाता था तो ऑलमोस्ट एक साल के बाद उसकी पहली बरसी होती थी. But there is a tradition that after 1 year, when the body becomes bones, they will collect it and put it on a jar. That's the second burial. एक जो जनाजा होता था या तदफीन होती थी तो वो तो उस वक्त होती थी जब कोई शख्स मर जाता था, लेकिन मरने के बाद एक साल तक इंतजार किया जाता था. जब उसकी हड्डियों से गोश्त गल सड़ जाता था तो उन हड्डियों को इकट्ठा करके एक मर्तबान में या मटके में रख लिया जाता था. एक साल का इंतजार करना पड़ता था. So how long do they wait for the second burial? तो वो दूसरा जो जनाजा है यानी हड्डियों को इकट्ठा करके किसी मटके में डालना, इसके लिए कितने वक्त का इंतजार करना पड़ता था? एक साल का. 1 year. एक साल तक. So in the time of Jesus, when a person says, "Let me first bury my father," they are referring to the second burial. तो खुदावंद यीशु मसीह के दौर में अगर कोई शख्स ये कहता था कि मुझे अपने पहले अपने बाप को दफन कर लेने दे, उससे मुराद होती थी दूसरी तदफीन, जब एक साल के बाद उस मरे हुए शख्स की हड्डियां लेकर किसी मटके में किसी जार में उनको महफूज कर लिया जाता था. It was an expression saying maybe next year. तो ये बात इस बात का इजहार था कि मुझे कम से कम एक साल दे, उसके बाद फिर मैं सोचूंगा कि मैं तेरे पीछे चल सकता हूं या नहीं चल सकता. So if Pastor Zia invites me to Pakistan, अगर पास्टर ज़िया मुझे दावत देता है कि आप पाकिस्तान आए, and I say to him, "Pastor, let me first bury my father," तो मैं पास्टर ज़िया को यह कहता हूं कि पहले मुझे अपने बाप को तो दफन कर लेने दे. Pastor Zia already understands what I mean is maybe next year. तो पास्टर ज़िया पहले इस बात को समझता है कि शायद वो ये कह रहे हैं कि शायद मैं अगले साल आ सकूं. It does not mean my father just died. इसका ये मतलब नहीं है कि मेरा बाप अभी अभी मरा है तो उसकी लाश पड़ी हुई, इसका ये मतलब नहीं है. It was an expression of saying, next year. ये एक बात करने का तरीका था, एक इजहार का एक तरीका था, जब लोग ये लफ्ज या ये जुमला इस्तेमाल करते थे कि मुझे अपने किसी अजीज या बाप को पहले दफन कर लेने दे. It was an excuse. It was an alibi. तो ये एक तरह का बहाना था जो कोई भी इंसान बनाता था. But what did the Lord Jesus say to him? खुदावन यीशु मसीह ने उसे क्या जवाब दिया? Jesus said in verse 60, "Let the dead bury the dead." तो खुदावन यीशु मसीह ने उसके सवाल के जवाब में कहा, मुर्दों को अपने मुर्दे दफन करने दे. You go and proclaim.
लेकिन तू तू जाकर खुदा की बादशाही की खबर फैला. The Lord Jesus was saying, don't make any excuse. तो दूसरे अल्फाज में खुदा यीशु से ये फरमा रहे थे कि ये बहाने छोड़. As for you, you proclaim the kingdom of God. तो जहां तक तेरा ताल्लुक है, तेरे लिए मेरी मर्जी ये है कि तू जाकर खुदा की बादशाही की मुनादी कर. Jesus was challenging him not to make any excuse. तो खुदा यीशु मसीह उसका सामना कर रहे थे ये कहकर कि ये जो बहाने तू कर रहा है ये बहाने नहीं चलेंगे. Jesus was saying, let the spiritually dead bury their own dead. दूसरे अल्फाज में वो ये कह रहे थे कि जो लोग रूहानी तौर पर मुर्दा हैं, ये काम तू उनको सौंप दे, मुर्दों को अपने मुर्दे दफन करने दे, तू मेरी बादशाही की खबर फैला. Let the spiritually dead make excuses. तो जो रूहानी तौर पर मुर्दे हैं वो तो बहाने बनाए, उनको तो बहाने बनाने दिए जाए. If you are not spiritually dead, you proclaim now. लेकिन अगर तू रूहानी तौर पर मुर्दा नहीं है तो मेरे पीछे आना चाहता है तो तू तुझे अभी फैसला करना होगा, तू जाकर Amen. खुशखबरी की खबर फैला. No more excuses. और मजीद बहाने you do not ना say, बना. You do not say next year, Lord. आप ये नहीं कह सकते खुदा की मर्जी जानने और उसकी आवाज़ सुनने के बाद कि खुदा उनमें अगले साल ये काम करूँगा. Hebrews 3:15, the next slide. अबरानियों उसका तीसरा बाब और उसकी 15वीं आयत. What does the word of God tell us? खुदा का कलाम हमें क्या सिखाता है? Today, if you hear His voice, do not harden your hearts. लिखा है कि अगर आज तुम उसकी आवाज़ सुनो तो अपने दिलों को सख्त ना करो. Amen. If the Lord is speaking to your heart, अगर खुदा आपके दिल से हम कलाम हो रहा है, if the Lord wants to use you to pray for someone, अगर खुदा आपके दिल में डाल रहा है कि आप किसी के लिए दुआ करें, if the Lord wants to use you to encourage your family member, अगर खुदा आपके दिल में डाल रहा है कि आप अपने खानदान के किसी ऐसे शख्स को जिसने अभी निजात नहीं पाई उसको निजात का पैगाम दें, If the Lord is calling you to be a pastor, अगर खुदा आपको पासबान की हैसियत से खिदमत करने के लिए बुला रहा हो, If the Lord is calling you to be a missionary, अगर खुदा आपको बुला रहा हो कि आप मिशनरी खेत में खुदा की खिदमत सर अंजाम दे, Maybe the Lord is calling you to lead a Bible study. और हो सकता है कि खुदावंद आपकी रहनुमाई कर रहा हो कि आप बाइबल स्टडी करवाएं. Do not say, let me first bury my father. तो खुदा की आवाज सुनने और उसकी मर्जी जानने के बाद खुदा से ये ना कहें कि मुझे अपने बाप को पहले दफन कर लेने दे. Amen. Amen. If you notice the story, अगर आप इस कहानी पर नजर दौड़ाएं, The first person said, I will follow you, Jesus. पहला शख्स जो है वो खुद से कह रहा है कि खुदावंद यीशु मैं जहां कहीं तू जाए मैं तेरे पीछे पीछे आऊंगा. But when Jesus gave the requirement, there was silence. लेकिन खुदावंद ने उस पहले शख्स को पैरवी करने की लागत बताई, लेकिन लागत बताने के बाद खामोशी हो गई. And then the second person Jesus invited, लेकिन दूसरा शख्स जिसको खुद खुदावन यीशु मसीह ने बुलाया, When the Lord challenged him, और खुदावन यीशु मसीह ने उसको सोचने की दावत दी, There was silence. और फिर भी वो भी आगे से खामोश. Were these true followers? क्या ये दोनों शख्स हकीकत में मसीह के शागिर्द बनना चाहते थे या थे हकीकी शागिर्द? क्या ख्याल है आपका? No. The third criteria. और जो तीसरा जो तकाजा है एक सच्चा हकीकी मसीह का पैरोकार बनने के लिए. Let's go to the next slide. I want to show this first. Okay. A true follower will set aside relationships. एक हकीकी शागिर्द रिश्तेदारियों और तल्लुकात को खुदा की मर्जी पूरी करने के लिए रास्ते की रुकावट नहीं बनने देगा. Now, वो रिश्तों को एक तरफ रखेगा, वो खुदा की आवाज सुनेगा. Now, this is very challenging. और ये एक बड़ा मुश्किल काम है.
Jesus said in Luke chapter 9, verse 61. Luke chapter 9, verse 61. Luka ki marfat likhi gayi Anjil uske 9ve bab ki 61 ayat. There was another person, the third person. Ek teesra shakhs hai jiska yahan tazkira hai. And maybe he saw the first two. Aisa lagta hai shayad usne jo pehle do shakhs masih ki pairvi karna chahte the unki aur khudaon yesu masih ke darmiyan jo guftugu hui thi mumkin hai ki usne dekha bhi aur suna bhi ho. And he said, I will follow you, Lord. Aur usne kaha ki aye khudaon main tere piche chalunga 61 ayat. But then he says, let me first say goodbye to those at home. तो उसने कहा कि लेकिन मैं तो तेरे पीछे आऊंगा लेकिन पहले मुझे इजाजत दे कि मैं घर वालों से मिलाऊं या उनसे इजाजत लेके आ जाऊं. Let me first say goodbye to my father, to my mother, to my brothers and sisters. लिखा है लेकिन पहले मुझे इजाजत दे कि अपने घर के लोगों से रुखसत हो आऊं मिलाऊं वो मुझे अलविदा कह लें. Is it bad to say goodbye to family? क्या अपने रिश्तेदारों को अपने प्यारों को किसी दूर जगह जाने से पहले मिलना और उनको खुदा हाफिज कहना इसमें कोई बुरी बात है? No. नहीं इसमें कोई भी बुराई नहीं है. Paul says to Timothy, पौलुस रसूल तिमोथियुस से कहते हैं, that a person needs to take care of his family. वो बताते हैं कि जो शख्स खुदा की खिदमत करता है उसको अपने घराने का भी बंदोबस्त करना है. If you don't know how to take care of your family, you're worse than an unbeliever. तो अगर कोई शख्स अपनों का ख्याल रखने में नाकाम होता है तो वो ईमान का मुनकर है. To God, family is important. खुदा के नुक्ता नगाह से खानदान तो बड़ा कीमती है, उसकी अहमियत है. One pastor explained, before the church there was the family. Pardon? Before the church, there was the family. There was the family. Yes, in Genesis 1, family first, before the church. तो पैदाइश की किताब से हमें पता चलता है कि इससे पहले कि कलीसिया वजूद में आती उससे पहले खुदा ने खानदान का इंतजाम शुरू किया. So in God's eyes, family is important. लिहाजा खुदा के नुक्ता नगाह से खानदान बड़ी अहमियत का हामिल है. Amen. Amen. God wants to save the family. Khuda pure ke pure khandan ko najat dena chahta hai. But in verse 62, Jesus gives a very interesting answer. Lekin Luka ke injil ke 9ve bab ki 62vi ayat mein Khuda Yesu se ek bada dilchasp jawab dete hain. Jesus did not say, oh, go, say goodbye to your family. खुदावन यीशु मसीह ने इस शख्स के सवाल के जवाब में ये नहीं कहा कि ठीक है तू जा अपने रिश्तेदारों से मिला सलाम दुआ करा. उन्होंने ये नहीं कहा. Jesus did not say, go and I will wait for you here. खुदावन यीशु मसीह ने ये नहीं कहा कि जा अपने घर वालों को मिला रुखसत होके आ जा मैं इधर तेरा इंतजार कर रहा हूँ. Do you think Jesus was against family? तो क्या आप समझते हैं कि खुदावन यीशु मसीह खानदान के मुखालिफ थे? But या खानदानी जिंदगी के रिश्तों के मुखालिफ थे वो? नहीं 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 नहीं. But let's look at his answer. It's very interesting. लेकिन खुदावन यीशु मसीह ने इस तरह का जवाब बिल्कुल नहीं दिया. उनका जवाब बड़ा दिलचस्प है. In verse 62, 62वीं आयत, Jesus says, यीशु ने कहा, no one after putting his hand to the plow and looks back, that person is fit. He's not fit for the kingdom. यीशु ने उससे कहा, जो कोई अपना हाथ हल पर रखकर पीछे देखता है, वो खुदा की बादशाही के लायक नहीं. What do you think did Jesus see in that person's heart? आपका क्या ख्याल है कि ये जो तीसरा शख्स है जो मसीह के पीछे तो जाने के लिए तैयार है, इजाजत ये मांग रहा है कि मैं पहले अपने घर वालों से मैं रुखसत होकर आ जाऊं, आपके ख्याल में और मसीह ने जो उसको जवाब दिया, खुदावन्द यीशु ने उसके दिल को कैसे जाना, उसके दिल में क्या था? The answer of Jesus reveals that there was something off, something not right in the person's heart. खुदावन यीशु मसीह ने उसके दिल में देखा कि पैरवी तो ये मेरी करना चाहता है
लेकिन पैरवी करने में कोई ना कोई बात ऐसी ज़रूर है जो इसे 100% मेरे पीछे चलने का और फौरी चलने का फैसला करने में रुकावट बनी हुई है. It's possible that Jesus saw that in his heart the family will hinder him from following God. खुदावन यीशु मसीह ने उसके दिल में झांक कर देखा कि इसके दिल में ये बात है, मुमकिन है कि जब वो अपने घर वालों से रुखसत होने के लिए जाए तो घर वाले मेरी पैरवी करने के रास्ते में रुकावट बन जाए. And so Jesus challenges him. लिहाजा खुदावन यीशु मसीह उसको एक तरह से ललकारते हैं. If you put your hand on the plow, और वो उसको ये कह रहे हैं कि अगर तू हल पर अपना हाथ रख रहा है या रखा है, you better not look back to family. तो हल पर हाथ रखने यानी खुदावन यीशु मसीह का हकीकी शागिर्द बनने का फैसला करने के बाद तुझे पीछे मुड़कर अपने खानदान की तरफ नहीं देखना चाहिए. Because it's possible that these people whom you love can actually hinder you from fulfilling the plan of God in your life. उन्होंने इसलिए कहा कि पीछे मुड़कर ना देख क्योंकि मुमकिन है कि तेरे मोहब्बत करने वाले खानदान के अफराद खुदावन की पैरवी करने के फैसले में तेरे लिए रुकावट बन जाए. So you have to make a choice. तो फिर किसी भी शख्स को इस सूरत हाल में चुनाव करना पड़ता है. Am I totally committed to following God, or will I let my family or relationships hinder me? तो किसी भी शख्स को ये फैसला करना, ये चुनाव करना पड़ता है कि मैं पूरे तौर पर खुदावन की पैरवी करूंगा और मैं अपने आप को रूह जान बदन समेत उसके सुपुर्द कर दूंगा, या मैं अपने रिश्तेदारों की आवाज़ भी सुनूंगा, उनके आंसू भी देखूंगा और उनकी मोहब्बत की डोरियों से खिंचा चला जाऊं और खुदा की मर्जी से बाहर हो जाऊंगा, इसका चुनाव करना पड़ता है. लेट्स लुक एट दिस वर्स, Matthew 10:37. मत्ती की मार्फत लिखी गई अंजील उसका 10वां बाब और उसकी 37वीं आयत. Jesus says, "Anyone who loves their father or mother more than me is not worthy of me." वहां लिखा है कोई भी शख्स जो मुझसे ज्यादा अपने माँ बाप को, बहन भाइयों को, बीवी बच्चों को मुझसे ज्यादा प्यार करता है वो मेरा शागिर्द होने के लायक नहीं. And then Jesus says, anyone who loves, anyone who loves their son or daughter more than me is not worthy of me. और खुदावन यीशु मसीह ने यह भी फरमाया कि कोई भी शख्स जो मुझसे ज्यादा अपने बच्चों से, बेटे बेटियों से, बीवी से मुझसे ज्यादा प्यार करता है वो मेरा शागिर्द होने के लायक नहीं. So Jesus is saying we should love our mother and father, we should love our son and daughter. Amen. दूसरे अल्फाज में खुदावन यीशु मसीह ये कह रहे हैं कि हमें अपने माँ बाप से मोहब्बत रखनी चाहिए, अपने बीवी बच्चों से, अपनी औलाद से, अपने रिश्तेदारों से हमें प्यार करना चाहिए. But लेकिन we should love Jesus more. लेकिन हमें यीशु से अपने माँ बाप, बहन भाइयों और बच्चों से बढ़कर यीशु से मोहब्बत रखनी चाहिए. Amen. Amen. When we came back from the US, we talked to our parents. जब हम अमेरिका से वापस आ गए हमने अपने वालदैन से बातचीत की. And they were expecting that we will not go to Cambodia anymore, we will go to the US. जब हम अमेरिका घूम फिर कर वापस आए तो हमारे बड़ों ने या बुजुर्गों ने ये अंदाजा लगा लिया, वो तवक्को रखते थे कि अब ये अमेरिका देखा है, वहाँ के मज़े इन्होंने देख लिए हैं,
تو لہٰذا یہ اپنا مشنری بننے کا ارادہ ترک کر دیں گے اب یہ کمبوڈیا نہیں جائیں گے Did you have good time in the US? اور انہوں نے کہا کہ بھئی بتاؤ امریکہ میں تمہارا کیسا وقت گزرا My wife and I said yes! اور میں نے اور میری بیوی نے کہا بہت اچھا ہوا ہم نے بہت لطف اندوز ہوئے ہوا Did you meet your brothers and sisters in California? تو انہوں نے کہا کیلیفورنیا میں جو آپ کے بہن بھائی رہائش پذیر ہیں کیا ان کے ساتھ آپ کی ملاقات ہوئی ہے Yes! ہم نے کہا سب سے ملے ہیں ہم Did they treat you well? تو پھر انہوں نے کیا اچھی آپ کو خدمت وغیرہ کی ہے Did they take you around? تو کیا وہ سیر و تفریح کے لیے کہیں باہر لے کے گئے تھے Our answer was yes and yes. ہم نے کہا ہاں انہوں نے ہمیں خوب گھمایا پھرایا So my parents said تو ہمارے والدین نے کہا So you're going back to America, not to Cambodia. اس کا مطلب امریکہ آپ کو بہت اچھا لگا اس کا مطلب واپس امریکہ ہی جا رہے ہیں نا And we said no. ہم نے کہا نہیں نہیں ہم امریکہ نہیں جا رہے ہیں And they got so upset. تو وہ بہت پریشان ہو گئے. They said, "We sent you to medical school." تو انہوں نے کہا کہ ہم نے آپ کو ڈاکٹر بنایا اتنا خرچہ کیا تمہارے اوپر. Both of you are doctors. تو ہم تو چاہ رہے تھے کہ آپ دونوں ڈاکٹر بن کر اس معاشرے میں جیئیں. You're an American citizen. آپ کے پاس امریکہ کی شہریت بھی ہے. Melody has a green card. آپ کے پاس گرین کارڈ بھی ہے. And you're going to Cambodia. تو آپ دوبارہ واپس امریکہ نہیں جا رہے آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم ایک غریب ملک میں مسائل سے گھیرے ہوئے ملک کمبوڈیا میں مشنری بن کے جا رہے ہیں We told our parents. ہم نے اپنے والدین کو بتایا Mom and Dad, ہم نے کہا ماں باپ We love you so much. ہم آپ سے بہت پیار کرتے ہیں And we told our parents, we honor you. اور ہم آپ کی عزت بھی بہت کرتے ہیں And we are thankful for sending us to medical school. ہم آپ کے شکر گزار ہیں کہ آپ نے ہمیں میڈیکل کالج یا اسکول میں تعلیم حاصل کرنے یا ڈاکٹر بننے کے لیے بھیجا We told our parents. ہم نے اپنے والدین کو بتایا We are grateful for everything you've done. آپ نے جو کچھ آج کے دن تک ہمیں یہاں تک پہنچانے کے لیے کیا ہم بے حد آپ کے شکر گزار ہیں And we told our parents, we love you, we love you, we love you. ہم نے بار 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 انہیں جتایا کہ ہم آپ سے پیار کرتے ہیں ہم آپ سے پیار کرتے ہیں ہم آپ کی عزت کرتے ہیں ہم آپ کی خدمات کی قدر کرتے ہیں But we said to them, لیکن ہم نے ان سے یہ بھی کہا we also love God. ہم جہاں آپ سے پیار کرتے ہیں ہم خدا سے بھی پیار کرتے ہیں we love God and we want to follow God. ہم خدا سے پیار کرتے ہیں اور ہم خدا کی پیروی کرنا چاہتے ہیں and the spirit of God moved. تو خدا کے روح نے اپنا اثر دکھانا شروع کیا And our parents were silent. تو ہمارے والدین ہمارا یہ فیصلہ سن کر کچھ خاموش ہو گئے Because they knew. Pardon? Because they knew. کیونکہ وہ جان چکے تھے This was God. ان کو پتا چل گیا تھا کہ یہ خدا ہے جو ان کو دوبارہ امریکہ نہیں جانے دے رہا This was God's plan. یہ خدا کا ارادہ اور منصوبہ تھا ہمارے لیے I'm a very emotional person. میں ایک بڑا جذباتی شخص ہوں I am the youngest of three brothers. میں تین بھائیوں میں سب سے چھوٹا ہوں And my mom and dad, they are wonderful parents. اور میرے جو ماں باپ ہیں بہت ہی اچھے والدین ہیں My two brothers are the best. میرے دو بڑے بھائی جو بہت ہی اچھے بھائی ہیں And because I'm the youngest, چونکہ میں سب سے چھوٹا تھا خاندان میں Whenever I go to the US, جب بھی میں کبھی امریکہ جاتا تھا they take me around, تو وہ مجھے سیر و تفریح کے لیے لے جاتے تھے we have a wonderful time. اور بہت اچھا وقت ان کے ساتھ گزرا کرتا تھا and they would say to me, Fidel, just come and minister in the US. تو وہ مجھے کہتے تھے کہ تُو نے خدمت ہی کرنی ہے نا خدا کی تو امریکہ میں آ کے ہمارے درمیان رہ ادھر کر Our family is very close. تو ہمارا جو خاندان ہے وہ کافی ایک دوسرے کے قریب ہے جڑا ہوا ہے But I would tell my family, تو میں ان کو یہ کہا کرتا I love you guys so much. میں اپنے سارے رشتے داروں کو کہتا تھا میں آپ سب کو بہت پسند کرتا ہوں مجھے آپ سے پیار ہے But I love God more. لیکن میں آپ سے بڑھ کر خدا سے پیار کرتا ہوں And so whenever I leave family, تو جب بھی میں خاندان کو چھوڑتا ہوں ان سے رخصت ہوتا ہوں Every time I go back to the mission field, جب بھی میں اپنے عزیزوں سے ملنے کے بعد مشن فیلڈ میں خدمت کے لیے جاتا ہوں میں ہمیشہ روتا ہوا جاتا ہوں I would cry and cry. میں روتا ہوا جا رہا ہوں گا My wife would
My wife is the one comforting me. So meri biwi mujhe tasalli kar rahi ho de rahi hoti hai ki mat ro. I'm more emotional than my wife. Kyunki main bada jazbati hu to main apne jazbaat par control nahi kar pata. And it's very hard to leave family. To apne azizon ko pyaron ko chhodna ye to bahut mushkil hai. Especially when your family is the best. Aur us surat mein jabki aapke khandani halaat bahut hi acche ho us surat mein bahut mushkil hota hai. They're not perfect. Hum sab ke sab kamil nahi hue. And they're not rich. Aur hamare jo waldain hain aziz hain bhale wo itne ameer nahi hain. But the love and the care is so strong. Lekin jo mohabbat aur jo fikr khandan ki taraf se aur jo support khandan ki taraf se milti hai wo badi qabile qadr hai. But I have to make a choice. Lekin hame aur mujhe chunav karna padta hai. Who will I follow? किसकी पैरवी करेंगे किसके पीछे जाएंगे What my family will say? जो कुछ रिश्तेदार कह रहे हैं खानदान कह रहे हैं हम वो करेंगे What my friends will say? जो मेरे दोस्त और सहेलियां हमें कह रहे हैं क्या उनकी बात मानेंगे What my colleagues will say? तो मेरे जो हम खिदमत है जो कुछ वो कह रहे हैं क्या हम उनकी सुनेंगे We have doctor friends. तो हमारे मेरे जो बहुत सरप्राइज तो मेरे जो बहुत सारे दोस्त हैं वो डॉक्टर हैं why go there to the mission field it's dangerous तो वो मुझसे ये कहते हैं तो अच्छा भला डॉक्टर है तू जाके मिशन फील्ड में तू क्या करता है इतना खतरनाक ये काम है तू किस राह पे चल पड़ा है there's no money उधर ना को पैसा है कोई कितने को इनकम होगी कमिश्नरी को and so friends would say Are you sure? तो वो मेरे से सवाल करते हैं कि तू ये क्या ये सच है कि खुदा ने तुझे बुलाया और वाकई तू जा रहा है? And you have other people around you challenging you. तो फिर और भी कई इर्द-गिर्द मुमकिन है खैरखा लोग हों जो जो आपको सोचने की दावत दे रहे हों. But what did Jesus say? लेकिन यीशु मसीह ने क्या फरमाया? If I put my hand on the plow. उन्होंने ये कहा कि अगर मैं अपना हाथ हल पर रखूं If I say I will follow you Jesus अगर मैं यह कह दूं कि खुदावंद जहां कहीं तू जाएगा मैं तेरे पीछे पीछे चलूंगा Then I will not look back तो फिर मैं पीछे मुड़कर नहीं देखूंगा मैं वापस नहीं जा सकती वापस नहीं जा सकता Amen Amen you know I will end here when my family would my brothers when they bring me to the airport तो जब मेरे भाई मुझे एयरपोर्ट पर लेकर आए When we hug, जब हम एक दूसरे के बगलगीर हुए, it's so hard to let go. तो उस वक्त उनको अलविदा कहना बहुत मुश्किल था. We are guys, but I'm the most emotional. वो हम तीनों मर्द हैं, लेकिन उनमें से मैं बड़ा जज्बाती हूँ. मैं अपने एहसासात और जज्बात पर काबू नहीं पा सकता. But when I let go and I go into the airport, I don't look back. तो जब मेरे भाई मुझे एयरपोर्ट पर छोड़ने के लिए जाते थे पहले तो गले मिलकर तो फिर उनसे जुदा होना बहुत मुश्किल था लेकिन जब जुदा हो जाते थे रोद हो के तो जब मैं एयरपोर्ट के अंदर जाता था मैं मुड़कर अपने भाइयों की तरफ नहीं देखता था आई डोंट लुक बैक फिर मैं पीछे नहीं देखता था आई लव देम मैं उनसे प्यार करता देयर द बेस्ट वो भी मुझसे प्यार करते बट आई डोंट लुक बैक लेकिन मैं पीछे मुड़कर नहीं देखता था आई वुड जस्ट से टू माय ब्रदर्स I will see you again. मैं सिर्फ उनको ये कहता कि मैं फिर मिलेंगे. In God's time, Amen. जब खुदा की मर्जी होगी फिर मिलेंगे. Amen. Amen. And what my brothers do, they also turn their backs and they leave. और मेरे भाई भी मिलने के बाद वो भी पीछे मुड़कर तो वो वापस घरों को चले जाते थे. Because if you look back, इसलिए कि अगर हम पीछे मुड़कर देखें. It will be more difficult to follow Jesus. तो फिर मसीह की पैरवी करना और भी दुश्वार होता जाएगा. Amen. Amen. So set aside. लिहाजा एक तरफ रखिए ऐसे अजीजों को. Your priority is Jesus. Amen. क्योंकि आपकी तरजीह आप में आपकी जिंदगी में अव्वल दर्जा मसीह का है. You know, I remember one story in the Bible. मुझे बाइबल में से एक कहानी याद आती है. Abraham loved Isaac. Abraham Isaac's को बहुत प्यार करता था.
But God tested Abraham. Remember? आपको याद है कि खुदा ने इब्राहिम को आजमाया. God said to Abraham, offer Isaac. खुदा ने इब्राहिम से फरमाया कि वो अपने बेटे इसहाक को खुदा के हुजूर कुर्बान कर दे. Is it God's will for you to kill your child? क्या आपके लिए खुदा की ये मर्जी हो सकती है कि आप अपने ही बेटे को ज़बह कर दें, कुर्बान कर दें? I don't think so. मेरा ख्याल है कि ज़ाहरी तौर पर तो खुदा की मर्जी ऐसी नहीं हो सकती जिसने आपको खुद औलाद से नवाजा है. So why was God asking Abraham to give up Isaac? लेकिन तो फिर अगर ये बात सच है तो फिर खुदा इब्राहिम से क्यों तकाजा कर रहा था कि वो अपने बेटे को कुर्बान कर दे? It was to see if Abraham is willing to give up, to set aside relationships for ये God. इब्राहिम इस बुजुर्ग का एक इम्तिहान था. खुदा देखना चाहता था ये अपने बेटे की मोहब्बत को एक तरफ रख कर मेरे साथ अपने पूरे दिल से मोहब्बत रखता है या नहीं, ये उसका इम्तिहान था. And the beauty is when God saw Abraham's willingness to set aside Isaac, the fullness of God's blessing came upon Abraham. तो इस सारे वाकया का हुसन ये है, खूबसूरती ये है, जब खुदा ने ये देख लिया कि ये मर्द खुदा ऐसा है जो अपनी सबसे उस वक़्त की प्यारी चीज़ यानी इसहाक को भी एक तरफ करके कुर्बान करने के लिए तैयार है, तो फिर खुदा की रहमतों और बरकात के दरवाजे बुजुर्ग इब्राहिम के लिए खुदा की तरफ से खुल गए. सो इन समरी, सो इख्तसार के साथ अगर मैं, अ ट्रू फॉलोअर इज विलिंग टू सैक्रिफाइस कंफर्ट. एक हकीकी शागिर्द खुदावन की खातर अपने आराम को, अपनी आसाइशों को कुर्बान करने के लिए तैयार होता है. A true follower surrenders excuses and alibis. और एक हकीकी शागिर्द उसके रास्ते में जो भी बहाने आते हैं वो बहाने भी खुदावन के सुपुर्द कर देता है, छोड़ देता है उनको. You will say, send me, use me, Lord. और वो कहता है कि खुदावन जहाँ कहीं तू चाहे मुझे भेज, मुझे अपने लिए इस्तेमाल कर. And a true follower will set aside relationships. और एक सच्चा मसीह का शागिर्द रिश्तेदारियों को और रिश्तों के प्यार को खुदा की मर्जी पूरी करने के रास्ते में रुकावट नहीं बनने देता. Your priority is Jesus. Amen. फिर हमारी जो तरजीह होती है, अव्वल दर्जा जो हमारी ज़िंदगी में होता है वो मसीह का होता है. We love our wives. Amen. हम अपनी बीवियों से प्यार करते हैं. We love our husbands. Amen. हम अपने शौहरों से प्यार करते हैं. We love our children. Amen. हम अपनी औलाद से, बच्चों से प्यार करते हैं. We love our friends. Amen. हम अपने दोस्तों और सहेलियों से प्यार करते हैं. But we love Jesus more. लेकिन सबसे बढ़कर हम खुदावन से प्यार करते हैं. Let's be a true follower of Jesus Christ. आइए हम खुदावन के सच्चे हकीकी शागिर्द पैरोकार बने. Amen. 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 Thank you, Pastor. Thank you. आए थोड़े वक्त के लिए सिर्फ अपने गिरेबान में झांक कर देखें, अपने हालात को देखें. मैं किन हालात में से होकर गुजर रहा हूँ, गुजर रही हूँ? एक अरसे से खुदावन मुझसे क्या कह रहा है जिसकी मुमकिन है आज तस्दीक हुई हो? अय्यूब की किताब में लिखा है, खुदा एक बार नहीं दो बार भी कलाम करता है, खा इंसान उसका ख्याल करे या ना करे. असल बात यह है कि क्या कोई भी खुदा का बंदा और बंदी खुदा की आवाज़ सुनकर, उसकी मर्ज़ी जानकर उसको पूरा करने की कीमत चुकाने के लिए तैयार है या नहीं? अगर तैयार नहीं है तो हम अपनी सारी उम्र चर्च में आएंगे, इबादत करके हम चले जाएंगे, आगे नहीं कुछ कर सकेंगे, इसलिए को अजर से भी महरूम होंगे जिसके बारे में मसीह ने कहा था
کہ دیکھ میں جلد آنے والا ہوں ہر ایک کے کام کے موافق دینے کے لیے اجر میرے پاس ہے. پھر جیسے ہم نے سنا کہ اگر آج تم اس کی آواز سنو تو اپنے دلوں کو سخت نہ کرو. میں سمجھتا ہوں کہ ہر ایک کا یہ کام نہیں ہے کہ وہ مشنری بن کر کہیں چلا جائے. ہر ایک کا یہ کام نہیں ہے, جس کی بلاہٹ ہے ہی اس نے کرنا ہے. لیکن اس سے ہٹ کر بھی, مشنری بننے سے ہٹ کر بھی, کسی نہ کسی معاملے میں ممکن ہے ہم میں سے کسی نہ کسی سے خدا کلام کر رہا ہو, کرتا رہا ہو, آج بھی اس سرمن کے دوران کر رہا ہو. ہماری بڑی ہی بدنصیبی ہوگی کہ ہم اس کہنے والے کا انکار کریں اپنے بہانوں کی وجہ سے, مالی نقصان کی وجہ سے, بیوی یا شوہر کو خوش کرنے کی وجہ سے. مسیحی زندگی میں اپنے آپ کو سوختنی قربانی کے طور پر خدا کے مذبح پر رکھنا پڑتا ہے, تب انسان روحانی ترقی کرتا ہے, تب وہ خدا کی بادشاہت میں کوئی ایڈیشن کرتا ہے, کوئی ایڈ کرتا ہے, اس میں اضافہ کرنے کے لیے خدا کے ہاتھ میں استعمال ہوتا ہے. یہ فیصلے جذباتی نہیں ہیں, وقتی طور پر نہیں ہیں, بہت سوچ سمجھ کر لاگت کا اندازہ لگا کر پھر کرنے چاہیے, تبھی وہ قائم رہے گی. تو لہٰذا اس سے پیشتر کہ ہم دعا کر کے اس عبادت کو برخاست کریں, میرا ایمان ہے کہ خدا بے مقصد کلام نہیں کرتا ہے. خدا بے مقصد کلام نہیں کرتا ہے, اور اس کا کلام بے انجام بھی واپس نہیں لوٹتا ہے. یہ ہم پر ہے کہ سنے ہوئے کلام سے ہم فائدہ اٹھاتے ہیں, یا سن کے یہ کہہ کے بہت اچھا کلام تھا تو ہم چلے جاتے ہیں. جو عملی سٹیپ کو فیصلہ کو اقرار اگر ہم کرتے نہیں ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ شاید سنے ہوئے کلام سے ہم نے کوئی فائدہ نہیں اٹھایا. لہٰذا کہ خدا کی بادشاہت اور اس کے خاندان میں ایک مسیح کا ادنا خادم ہوتے ہوئے میں ساری کلیسیا کو ایک موقع دینا چاہتا ہوں. کوئی بھی ایسا شخص, بھلے پوری کلیسیا میں ایک ہی کیوں نہ ہو, کوئی بھی ایسا شخص جو سمجھتا ہے کہ آج خدا نے میرے ساتھ کلام کیا, جو سمجھتا ہے کہ خدا نے پہلے بھی میرے اوپر زہر کیا تھا لیکن آج خدا نے دوبارہ میرے اوپر زہر کیا ہے, اور وہ اپنی لائف سرنڈر کرنا چاہے, کسی کو ہمیں کسی کو شاید بتانے کی ضرورت نہیں ہے, وہ صرف خداوند کی آواز سن کر لبیک کہنا چاہے, اس کی ہاں میں ہاں ملانا چاہے, اس کے تقاضے کو پورا کرنے کے لیے آمادہ ہو, فیصلہ ہمارا توفیق خدا سے ملے گی, قوت خدا سے ملے گی, آگے کی راہیں خدا استوار کرے گا. سو وقت ضائع کیے بغیر میں ساری کلیسیا کو موقع دے رہا ہوں, اگر کوئی سمجھتا ہے کہ خداوند کرو میرے ساتھ ہم کلام ہوا ہے اور میں سوچ سمجھ کر اپنا آپ اپنی خواہشات اپنے ارادے منصوبے سب کچھ